हेलो भाई, ये वीडियो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। अगर आप इस वीडियो को अपने वीडियो में यूज करना चाहते हैं तो आपको इतना करना है कि हमारे चैनल को लगाकर अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देना और इस वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देना, फिर कॉपीराइट नहीं आएगा। बाकी इस वीडियो को आप अपने